वह कोण जो अपने पूरक कोण का 4 गुना है वह कोण होगा। मान लेते हैं कोण x है, तब इसका पूरक कोण हो जाएगा 90 माइनस x। प्रश्न में दिया गया है कि वह कोण अपने पूरक कोण का 4 गुना है, यानी कि ये जो कोण है वो इसके 4 गुना के बराबर है। तो यहाँ पर हम इसको बराबर करेंगे, x बराबर हो जाएगा 90 माइनस x और इसमें हम 4 का गुणा कर देंगे। अब इसको हल करेंगे तो ये हो जाएगा x बराबर, ये इसका गुणा इससे हो जाएगा तो 360 ऋण 4x, फिर 4x और ये x को जोड़ेंगे तो हो जाएगा 5x बराबर 360। फिर यहाँ पर हो जाएगा x बराबर 360/5, इसको भाग करेंगे, 5 कम 5, 5 सत्ते 35, 5 दूनी 10, तो इस तरह से x बराबर हो गया 72 अंश। ये 72 अंश का पूरक कोण हो जाएगा, 90 में से हम 72 घटाएंगे तो हो जाएगा ये 18, तो 18 के 4 गुना के बराबर ही 72 अंश होगा। तो इस तरह से ये आंसर हो जाएगा। ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाएगा।